नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम बनाते हैं काले चने चावल। मैंने 1 कटोरी काले चने रात को ही भिगो के रख लिए थे। बहुत ताकत वाले होते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और 2 कटोरी चावल। चने के लिए मैंने ये देखिए 3 मीडियम साइज़ के टमाटर, 5 कली लहसुन, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 4 हरी मिर्ची काट ली है। इसे अब पीसना है। और जादू है पतला लंबा कटा प्याज और बारीक कटा प्याज। और इसमें मसाले डलेंगे जीरा, लाल मिर्च, नमक, गरम मसाला, सूखा धनिया, हल्दी। आप इन सिंपल मसालों से टाइमिंग ठीक करके बहुत टेस्टी खाना बना सकते हैं। और ये है चावल, 2 कटोरी चावल, नमक, जीरा, काली मिर्च, गरम मसाला, तेज पत्ता, दालचीनी। अब आप देखिए कैसे जादू चलता है और कैसे इन मसालों से हम बहुत टेस्टी खाना बनाते हैं। ये देखिए मैंने 1 टेबल स्पून डाला है ऑयल, इसमें डाला प्याज। बस टाइमिंग ठीक रखिए, खाना बहुत टेस्टी बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। जीरा डाल दिया और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल दूंगी जिससे ज़्यादा जल्दी सौटे हो जाएगा। प्याज का कलर बहुत ही प्यारा सा आ गया। हमें बहुत इसे काला नहीं करना, टेस्ट में फर्क आ जाएगा। और ये अब मसाले डाल देती हूँ, बाकी का बचा नमक, मसाले। इसे अच्छी तरह भून के हल्दी और लाल मिर्च अपना रंग छोड़ दे। मैंने कोई देगी मिर्च वगैरह कलर के लिए इस्तेमाल नहीं की। रंग छूट गया है। अब मैं इसमें टमाटर, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन का जो पेस्ट आपको दिखाया था, काट के दिखाया था, वो डाल देते हैं। अब इसे अच्छी तरह भून के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए व्यूवर्स, रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है। मैं इसमें चने डाल देती हूँ। 1 कटोरी मैंने रात में भी धो के रख दिए थे। अब इसे खूब अच्छी तरह भूनना है। भूनने के बाद इसमें 2.5 गिलास पानी डाल के कुकर को बंद करना है। 1 कटोरी चने में 2.5 गिलास पानी डाल के बंद करना है। ये देखिए खूब अच्छी तरह भून गया मेरे चने, बहुत ही प्यारा कलर है। मैंने जिस मिक्सी में टमाटर पीसे थे उसी में मैंने पानी डाल दिया था। ये देखिए मेरे हाथ में मिक्सी है ताकि टमाटर जो साथ में लगे वेस्ट ना हो। अब इसका भी कुकर बंद करके 1 सीटी दिलवा के 10 मिनट सिम गैस पे रख के रेडी। ये देखिए चावलों के लिए मैंने 2 टीस्पून ऑयल ले लिया है। इसमें मैंने सबसे पहले जीरा डालना है, गरम किया हुआ है। ये डाला तेज पत्ता। तेज पत्ता के बाद बाकी की नमक, गरम मसाला, काली मिर्च डाल के चावल डाल दिए। आपको बहुत आमा झामा नहीं करना। आप देखिए कैसे टेस्टी खाना बनता है। पानी करीबन 2 कटोरी में 2.25 कटोरी पानी डाल दिया है मैंने। आप देखिए पानी बस इतना ही है कि चावल अच्छे से भीग गए हैं। थोड़ा सा कम पानी लग रहा है, थोड़ा सा और डाल देते हैं। बहुत है ये पानी। अब मैं ये कुकर बंद कर देती हूँ और सीटी आने पे बंद कर दूँगी। चलिए मेरे दोनों कुकर फ्री हो गए हैं। सबसे पहले हम चावल देखते हैं। चावल मैंने सीटी आने वाली थी, बंद कर दिया था गैस और उसके बाद मैंने इसको बिल्कुल नहीं लाया आधा घंटा। एज इट इज़ बंद है। अब मैंने खोल रही हूँ। ये देखिए चावल। अब हम इसे हिलाते हैं। क्या चावल बने हैं, एक एक दाना अलग अलग। ये देखिए अब हम चने देखते हैं। वाह क्या चने बने हैं, आ गया मजा। देखिए चने, ये ग्रेवी देखिए, तरी देखिए। आप ये चने हफ्ते में 2 बार खाइए, फिर सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार कोई चीज़ आपके पास में नहीं आएगी। काले चने ऐसे बना के खाइए। और ये चावल देखिए क्या बढ़िया चावल बने। सच में आज मैं एक सीक्रेट बताती हूँ,
मुझे सिर्फ़ और सिर्फ मेरे हाथ का खाना पसंद है और आप प्लीज़ ऐसे ही बनाइए, हेल्दी रहिए और बहुत टेस्टी बना के खाइए।